हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा है सब खैरियत होगा। दोस्तों, ये मैंने पूजा प्लस कंपनी से वर्जन 2 का जो उन्होंने नया नया मार्केट में रखा है, वो बास और ट्रबल का बोर्ड मैंने ये ऑर्डर किया हुआ था, जो आ गया है। मैंने 2 ऑर्डर किए थे, क्योंकि मैं हमेशा 2 ऑर्डर करता हूँ। अगर एक में कुछ खराबी है तो दूसरा चलता है। तो इस तरह से ये बोर्ड है दोस्तों, जिसमें 4 ट्रांजिस्टर लगाए हुए हैं। उससे प्री एम्पलीफायर बना के बास ट्रबल बनाया हुआ है, और उसमें 2 आईसी लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं, जिसका नंबर इरेज किया हुआ है। और दोस्तों, एक आईसी यहाँ भी लगाया हुआ है, जिसका नंबर भी इरेज किया हुआ है, जो आप देख सकते हैं नंबर नहीं है। फिर भी पता नहीं कौन सा आईसी, एलएम का होगा ऐसा लगता है मुझे। और सब अच्छी तरह से लगाया हुआ है। और दोस्तों, ये उसका बैलेंस है, ये उसका वॉल्यूम है, ये इसका बेस है, और ये इसका ट्रबल का है। सारे 100 के वॉल्यूम लगाए हुए हैं। और दोस्तों, ये उसमें लगाया हुआ है, ये जो बताते हैं वो लाउडनेस ऑन ऑफ का बटन है। लेकिन दोस्तों, मुझे ये स्विच ज़्यादा कम पसंद आता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी बिगड़ जाता है। तो उसमें कुछ ना कुछ ऑयलिंग ट्यून अप के लिए करना पड़ता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी बिगड़ जाता है, इतना मुझे पता है। ये तो उसमें ये 2 लगा J104 ऐसा कुछ लगाया हुआ है, 2 इसे लगा के लाउडनेस बनाया हुआ है दोस्तों। और इस तरह से ये पूरा बोर्ड है, और नीचे इस तरह से ये पूरा सर्किट दिया हुआ है, जिस पर पूजा प्लस ऐसा लिखा हुआ है, जो आप देख सकते हैं। और ये पीसी का थिकनेस है। तो दोस्तों, सारे कैपेसिटर कौन सी कंपनी के लगाए हुए हैं देख लेता हूँ मैं। मेरे ख्याल से कैल्ट्रॉन के ही लगाए हुए हैं। या कैल्ट्रॉन के कैपेसिटर लगाए हुए हैं। और दोस्तों, उसमें जो पावर सप्लाई है, ये पावर सप्लाई है, उसके अंदर डीसी पावर सप्लाई लगता है, लेकिन उसमें डायरेक्ट पावर सप्लाई नहीं, ऐसी नहीं लगा सकते। उसको आपको 15015 का प्लस माइनस का पावर सप्लाई बनाना पड़ेगा, जैसा मैंने यहाँ बनाया है। लेकिन 15015 का अगर ट्रांसफार्मर आपके पास नहीं है, तो आप 12012 का ट्रांसफार्मर भी लेके उसमें आप उसका प्लस माइनस वाला ये पावर सप्लाई बना के उसमें दे सकते हैं, क्योंकि ये डायरेक्ट नहीं चलता। उसमें प्लस माइनस का ये साइन दिया हुआ है, जिसमें ये प्लस माइनस लगता है, तो डायरेक्ट ये नहीं जाएगा। डायरेक्ट चलाने वाला बनाया होता तो काफ़ी अच्छा था, लेकिन डायरेक्ट उसको नहीं चला सकते। आपको ये प्लस माइनस वाला लगा के ही चलाना पड़ेगा। 15015 है, लेकिन 12012 पर भी चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये है वीडियो दोस्तों, और ये उसका बैलेंस है, जिससे आप बैलेंस एडजस्ट कर सकते हैं। और ये उसका लाउडनेस का है, जो मैंने पहले बता दिया। बस दोस्तों, इतना है वीडियो में, और कुछ नहीं। तो दोस्तों, मैं उसका साउंड टेस्ट करके भी आपको बता दूंगा कि साउंड उसका कैसा है। तो अभी मैं ये दूसरा बोर्ड हाथ में लेके आपको बता देता हूँ कि क्या है उसमें। तो दोस्तों, ये दूसरा बोर्ड है, जिसमें प्रॉब्लम आ गया था, बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ गया था। उसमें एक चैनल नहीं चल रहा था। तो लेफ्ट चैनल चलता था, राइट चैनल में साउंड नहीं आती थी, तो मुझे बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ गया था। फिर मैंने उनसे बात किया, तो उन्होंने बताया कि कोई ट्रैक टूट गया होगा। अगर आप ट्रैक ढूंढ सकते हो तो ये अच्छा हो जाएगा।
मैंने सोचा, बहुत कोशिश किया लेकिन ट्रैक मिला नहीं, कहाँ से प्रॉब्लम है, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हुआ नहीं। फिर मैंने सोचा चलो वापस ही भेज देते हैं। तो वापस भेजने के लिए मैंने सारा पैकिंग आदि सब कुछ किया, लेकिन वापस भेजने का डिलीवरी मुझे 300 रुपया बताया उन्होंने कि 300 रुपया लगेगा वापस भेजने का, क्योंकि ये मैंने एक बोर्ड 400 रुपये में ख़रीदा है और दो बोर्ड मिल के मैंने 800 रुपये में ख़रीदा है और उसका 330 रुपया मैंने डिलीवरी दिया है। तो अगर वापस भेजूँगा तो फिर 300 रुपया और मुझे खर्चना पड़ेगा। ऐसा कुछ 300 रुपया मैं खर्चूँगा, फिर ये बोर्ड वहाँ जाएगा तो वो 300 रुपया खर्च के मुझे वापस भेजेंगे, तो ये 400 रुपये के बोर्ड के अंदर करीबन 600 रुपये का शिपिंग लग जाएगा। तो उन्होंने मुझे बताया कि तुम कोशिश करो, तुमसे हो जाएगा। फिर मैंने बहुत सारा कोशिश किया लेकिन ट्रैक मिला नहीं। उन्होंने बताया, बहुत मुझे समझाया कि आप अंदर देखो कोई ट्रैक टूट गया होगा। तो फिर मैंने ये जो डायमंड देखने का ग्लास आता है उससे एक शोल्डर को मैंने चेक किया, तो मुझे पता चला कि ये यहाँ से ट्रैक निकल गया था। लेकिन खुली आँख से देखना बहुत मुश्किल था, बहुत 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 ध्यान से देखते हैं तब पता चलता है कि ये क्या हुआ होगा, कि ये प्रेसिंग में आ गया होगा। उसके अंदर प्रेसिंग में जब पैकेजिंग में भेजा होगा तो प्रेसिंग में आ गया होगा और थोड़ा नीचे दब गया होगा। उसके हिसाब से ये शोल्डर से थोड़ा अनकनेक्ट हो गया था। फिर मुझे मिल गया तो सारा प्रॉब्लम वापस भेजने का सॉल्व हो गया और चालू हो गया। तो थैंक यू पूजा प्लस, आपने मुझे हिम्मत दी, वरना मैं तो वापस भेजने वाला था। अगर मैंने फ्लिपकार्ट और अमेजोन से ख़रीदा होता तो मैं वापस भेज देता, क्योंकि बिना ज़रूरत से शिपिंग हैंडलिंग पैसा उसमें शिपिंग हैंडलिंग वालों को मिलेगा, तुम्हारी और हमारी जेब में इतना पैसा जाने वाला नहीं है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अभी मैं उसका साउंड टेस्टिंग करके भी आपको बता देता हूँ कि कैसा उसका साउंड है। तो दोस्तों पहले मैं ये आपको 4440 का ओरिजिनल साउंड है जो आपको मैं सुना देता हूँ, उसके बाद उसका साउंड आपको सुनाऊंगा। उससे आपको पता चलेगा कि दोनों साउंड में क्या फ़र्क है। अभी मैं ये चालू कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों ये 4440 का साउंड था। अभी मैं ये उसमें बास ट्रबल का बोर्ड ऐड करता हूँ और जो पोटेंशियोमीटर यहाँ के है उसको मिडल में रख देता हूँ। दोनों को आप देख रहे हैं, मैं दोनों को मैंने मिडल में रख दिया और उसका साउंड मैं अभी उसके अंदर ऐड करके आपको सुनाऊंगा, जिससे आपको पता चले कि ये लगाने से क्या फ़र्क आया। दोस्तों पहले मैं उसका बास ट्रबल बंद करूँगा और धीरे धीरे उसका बास ट्रबल आपको खोल के मैं सुनाऊँगा। तो अभी मैं उसको ऑन कर रहा हूँ। अभी ये ऑन हो गया, बिना बास ट्रबल का बोर्ड है और लाउडलेस भी उसका मैं ऑफ कर दिया है। तो आप सुनिए। दोस्तों अभी मैं उसका ट्रबल खोल रहा हूँ। दोस्तों अभी मैं उसका बेस खोल रहा हूँ पूरा।
दोस्तों अभी उसका मैं लाउडनेस ऑन कर रहा हूँ। दोस्तों इस तरह से पूरा साउंड था। बोर्ड तो बहुत अच्छा काम कर रहा है, और जब लाउडनेस का बटन ऑन करते हैं तो उसका पंचिंग थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। और दोस्तों ये स्पीकर जेनेटिक स्पीकर है, 150 वॉट के 2 स्पीकर, 150 वॉट 8 इंच 4 ओम्स के 2 स्पीकर है, जो मैंने 4440 पर मैं चला के आपको दिखाया। अभी एक दूसरा साउंड भी मैं आपको बता देता हूँ, ज़्यादा बेस वाला। दोस्तों यही साउंड टेस्ट था। आपको जो आइडिया लेना है आपकी मर्ज़ी से लेना। मैंने जो बताया वही तरह का ये पूरा सिस्टम है। आपको आपके पास अगर सेलफोन में सुनेंगे तो कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन आपका सेलफोन एम्पलीफायर से हुकअप करेंगे और आपके एम्पलीफायर में सुनेंगे तो पूरे साउंड का आपको पता चलेगा। और मैंने सबसे पहले बजाया वो 4440 का आवाज़ था, उसके साथ आप कंपैरिजन करके आप सुन सकते हो। अगर आप इसका भी बेस और ट्रबल ऑन रखेंगे और 4440 का भी बेस और ट्रबल ऑन रखेंगे तो ज़्यादा आपको बेस मिलेगा। तो दोस्तों बस यही वीडियो था, और ये वीडियो पूरा पूंजा प्लस के जो वर्जन 2 वाला उनका जो साउंड बास ट्रबल का बोर्ड था उसका था। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों आपको इसके बारे में कुछ रिपेयरिंग का काम आता है तो आप खरीदिए। अगर कोई डिफेक्टिव बोर्ड आ गया तो वापस भेजने के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है। अगर आप जो ये पूजा पस वाले का रेसिडेंट का एरिया है वहाँ आप अगर यही स्टेट में आप रहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर दूर रहते हैं और आप ऑर्डर करते हैं ऑनलाइन तो रिटर्न करना बहुत सारा मुश्किल होता है। बहुत सारा पैसा रिटर्न करने के लिए आपको देना पड़ेगा। ठीक हो गया, वरना बिना ज़रूरत का पैसा खरीदने का टाइम आ जाता है। तो दोस्तों जो करें वो सोच के करें। मैंने आपको जो हकीकत थी वो आपको मैंने बता दी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।